नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका सिरवी रिपेयरिंग में। तो आज आपको बताने वाला है दोस्तों मिक्सर के बारे में। ये जो मेरे पास मिक्सर आया है, मिक्सर में दोस्तों प्रॉब्लम है, ये आवाज़ बहुत करता है। इतना आवाज़ आता आप सुन भी नहीं सकते इसको। देखते पहले आपको आवाज़ सुनाते, इसका आवाज़ कितना आता है। ये जो आवाज़ है दोस्तों बहुत ही ख़राब आवाज़ है। ये जो आवाज़ है दोस्तों बूस्ट का आवाज़ है। अंदर मोटर में एक बूस्ट रहता है, उसकी वजह से ये ख़राब हो जाता है, उसकी वजह से ये आवाज़ आता है। तो सबसे पहले हम इसको कपलर को खोल देंगे दोस्तों। कपलर खोलने के लिए स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत होगी। तो कपलर को कैसे खोलना दोस्तों, ये जो है कपलर थ्रेडिंग वाला कपलर है। तो उसको खोलने के लिए जिस साइड ये कपलर घूम रहा है वो साइड खोलना पड़ेगा। तो देखते हैं, ये जो कपलर घूम रहा है दोस्तों, मिक्सर जो घूम रहा है वो लेफ़्ट साइड घूम रहा है। तो आपको उसको लेफ़्ट साइड ठोक के खोलना है उसको स्क्रू ड्राइवर से। तो अपन स्क्रू ड्राइवर की मदद से उसको खोलेंगे दोस्तों। इस साइड ठोकेंगे तो ये निकल जाएगा दोस्तों। ये देखो मैंने खोल दिया है। और ये जो अंदर में मोटर रहता है दोस्तों, ये जो रॉड रहता है इसके नीचे में मोटर रहता है और इसके बीच में एक बूस्ट रहता है। बूस्ट के अंदर गैप आ जाता है, उसकी वजह से वो फिर आवाज़ करता है दोस्तों। तो इसको ठीक करने के लिए हम एक छोटा सा उपाय करेंगे जो आपको बताने वाला दोस्तों। तो सबसे पहले हम ऑयल तो सबके पास में रहता ही है दोस्तों, उसके अंदर ऑयल छोड़ना है दोस्तों थोड़ा सा। तो हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल छोड़ देंगे, ज़्यादा नहीं छोड़ना है दोस्तों, नॉर्मली छोड़ना है ताकि मोटर के अंदर ना चला जाए। ये छोड़ने के बाद में दोस्तों अपन इसका नॉर्मल कपलर लगा देंगे एक बार हाथ से ही। कपलर को लगा देना है एक बार, नॉर्मल टाइट करना है, फिर उसको थोड़ा घुमाना है ताकि वो ऑयल उसके अंदर चला जाएगा अच्छे से। दोस्तों ऑयल डाल दिया अपन ने, अब इसको थोड़ा सा घुमा देंगे अच्छे से ताकि वो ऑयल जो है बूस्ट में अच्छी तरह से चला जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको वापस स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देना है। नहीं तो सबसे पहले इसको एक बार चेक कर लेते हैं दोस्तों कि जो है ऑयल जो है लगाने के बाद में इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो अपन एक बार सीरीज़ बोर्ड में डाल के चेक कर लेंगे। ये देखो दोस्तों एकदम स्मूथ चल रहा है, देख सकते हैं आप। पहले कैसा आवाज़ आ रहा था, अभी कैसा आवाज़ आ रहा है, एकदम स्मूथ आवाज़ आ रहा है। तो दोस्तों यही ज़्यादातर प्रॉब्लम रहता है कभी कभी मिक्सर में, जो बूस्ट चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी एक बार इसको डाइट में डाल के चेक कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। आप बिंदास घर पे भी ये काम कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों अपन वापस इसका कपलर जो है लगा देंगे अच्छे से। राइट साइड घुमा के वापस उसको टाइट करना है। हाथ से करने के बाद में स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा उसको वापस राइट साइड ठोक देंगे उसको। टाइट हो गया दोस्तों। उसके बाद में अपन इसको डायरेक्ट में एक बार वापस चेक कर लेते हैं कि बराबर चल रहा है कि नहीं। दोस्तों एकदम परफेक्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आप ये काम कर सकते हैं और अभी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, यूज़ करने लायक है। तो हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।